मैं मुख्या रख्षक नहरेदर सिंग राठोड सीमा सुख्षापल विकानेद हम 15 तारी को रविवार के दिन पिछले रविवार को सुएश नास्ता कर रहे थे जैसे टेबल पर बैठे टीवी चल रहा था तीव पर न्यूज चल रहे थी आज सीमा सुख्षापल के दो जवान सहीद होगे यह तो लगा रहता है चलता रहता है मगर जब कोई अपना चला दाता है तो दिल पर बड़ा धक्का लगता है जैसे तो सीमा सुख्षापल का हर प्रेली हमारा अपना होता है मगर जो परिवार से संबंदित होता है तब बड़ा दुख होता है पंद्रा तारीक को जो सही दुआ था उसमें हमारे थे रिष्टे में साले लगते थे लोग के अंदर सील सेखावान मैंने तद्काल अपने अधिकारियों से संपर्क किया उन्होंने मेरे को जाने के लिए तद्काल बोल दिया और उनकी वज़े से मैं उस वीर सिपाई की आखरी बारात के अंदर चला गया सामिल हो गया यह मेरा भग्य है और मेरे अधिकारियों की सोच भी कि उन्होंने मेरे को तद्काल जाने के लिए पता मैं दो वापस आया वहां से तो मेरे दोस्तों ने कहा कि क्यूंने यार उस वीर सिपाई के बारे में रिद्द जी कविता लिख दो मुझे लिपने का शौक है कविता तो मेरे दोस्तों ने कहा कि यार बनाओ कुछ कविता तो मुख्या राच्षक संक्तर सिंग से खावत नर्पा सिंग से खावत मुकेश सोधरी रतन सिंग भुगादा बवन जी और दीपाराम ने जब यह मेरे को प्रेसर डाला गया नहीं लिखुआ फिर मैंने अपने कि छोटे सालेजी से संपर किया जो जोधपुर में सभी इस लेक्टर मिनिश्री है उनसे कुछ जानकारिया लिए उनका शुक्र कुजारों को उन्होंने तत्काल मेरे को कुछ जानकारिया बेज दी जिस वज़े से यह कविता मैं तत्काल लिख बना दिए मुझे आशा है कि यह कविता आपको जरूर पसंद आएगी कि जननी जने तो एड़ा जने के दाता के शूर नितर रीजे बांजडी मती गमाजे नूर सहीदों की चिताओं पर हर बरस लगेंगे बेले वतन पे सहीद होने वालों का यही बाकी एक निशा होगा मेरी कविता इस परकार है आपके लिए बेश है कि शेखाने दी धराशुहानी जनम जठेतन पायो है कमरानी केलाश कमर तन हिवडे आज लगायो है मेंदर जी रो लाल कहीजे इकराणे रो जायो है ना तू सर रो एक लोकेंदर आज धरा पर छायो है कि बच्पन बीत्यों आई जवानी निख्रियों रूप शवायो रे गाव गली में चर्चा होगी रूप शुहानों पायो रे एशा रूप दिया इस्वर ने चांज जमी पर आयो है ना तू सर रो एक लोकेंदर आज धरा पर छायो है दुखरा बादल गिरगिर आया सामने तीज त्युहार कटे हूक उठती हुडे मेजर कुणने केती बात कटे पन ठुकराणी ने बात राकली करे जिठाणया बात अठे पाल कोश्कर बड़ा करया में बात सुनी परिवारां की जाज में बेठा सिर्दारां की बरीचिलम डुड़ जावे है समय बदलता देख्या हूं में हाकिम पीड लगावे है उगता सूर्द ने धोके है उगता सूर्द ने धोके है किशो जमानों आयो है शेखा नेरो एक शिपाई आल धरा पर चायो है उनकी साभी के बारे में है बन फोजी गोडी पर चड़ियो बन फोजी गोडी पर चड़ियो उच्छब खूब मनायो है मंगल गीत हुया घर आंगण घरगर आनल चायो है मात पिता ने हिवड लगाई मात पितारो यवडो भरियो निचरावल जम खूब करी अपने लालके आगे उनने शारी दुनिया शून लगी केसरीयो बानोशिर शोवे आसरवाकी दर्थी पर केसरीयो बानोशिर शोवे आसरवाकी दर्थी पर बिन शिनगारियो बिन शिनगारियो बींद कवीजे आसरवाकी दर्थी पर गो धूरी बेला जब आई आसरवाकी दर्थी पर अनू कवररो हाद थामियो आसरवाकी दर्थी पर खतलेवारो टेम हियो जद आशरवा की दर्थी पर काई जूक करी जगदंबा आशरवा की दर्थी पर गुडले चड़कर तोरण मार्यो आशरवा की दर्थी पर गुडले चड़कर तोरण मार्यो शारो गाउ शरायो है नातू सररो एक शिपाई आज धरा पर छायो है शमय बदलग्या टेम बदलगी जानो पढ़ियो दूर मने शाथी डारो शाथ छूटियो मनली बात बतावे को रात अंधारी ये समय और सब उस जगे के हैं जहां पर उस वीर सहीद ने आखरी शाथ ली थी रात अंधारी पड़े बीजली अंधियारो गणगोर हुईयो फरज निबावन सल्यो लोक जी मन में एक विचार करियो रात अंधारी या तो कही गुजारी आ रात अंधारी नियारी है शाथी डाने केवन लागया अब के कुण की बारी है शेखाने रो बीर शिपाई गरज गरज ललकार करियो मा दर्ती की लाज बचावन मन में एक खुकार भरी ताबड तोड गोलियां चाले जब बर्षा मुष्ण धार हुई चारों और लाईसी लागी दर्ती अंबर एक हुई हो चारों और लाईसी लागी दर्ती अंबर एक हुई हो शाथीडा ने बचा लिया अपने खुद धर्ती पर शोई लियो भाग फाट दिनलो जब उगियो भाग फाट दिनलो जब उगियो कुयो पुर्म परभाद करी तियारी जाद जडूलो तीजा शुद अशाड नाय धोय चक्षू संग बैठी मनडो हुयो उदाश लेख विदाता कड़े नहीं थारा होजारो संदे से मिल्यो इतनी शुणकर फपक पड़ी बा थारी जोड़ा इतने छोड चलियो हिविडे घाल हिलो जाने बा दर्ती अंबर एक खरियो हिविडे घाल हिलो जाने बा धर्ती अंबर एक खरियो मुर्चा खाकर पड़ी शेरनी मरगड़ सो घरबार हुयो केवे नरेंदर केवे नरेंदर सुनो अनूजी लाज राख राठोणा री केवे नरेंदर सुनो अनूजी लाज राख राठोणा री दोक उनुबारो मान बड़ा जो लाज रेवे शेखने री चक्सु मिलो लोकजी जेडो इस जेवरने साथ रखो बड़े शिपाई सरहद को थर्दम इको धान रखो बुरा समय दिन चार रेवे ला पनची जुँ उड़ जा वे ला करो गोररी आश के दिन बे पाचा मुड़ करे आवे ला के कुण केवे के बालपणा का संगी साथ ने आवे है एक उनका दोस्त है परिभास से है उनसे बड़े हैं उनका नाम दसरत सिंग से खावक दो लाइने में उनके बारे में इस कविता में इसलिए जोड़ी है कि उस बंदे ने अपना पूरा फरज निबाया पूरा फरज निबाया और जहां से वो आए उनके साथ रहे और पूरा ड्यूटी अपनी निबाया उनको सलाम है शीमा सुख्षाबल की दरफ से उनको सलाम देता हूं कि उन्होंने जो उनका काम मैंने देखा मैंने क्या देखा सीमा सुख्षाबल करे और वी आदमी थे जिन्होंनों दसरत अपनो फर्ज निभायो, संगी साथरे आयो है, सरहद के रखवाले सिपाई, सरहद के रखवाले सिपाई ओ संदेशों गायो है, ना तूसर रो एक लोकेंदर आज धरा पर चायो है, जै हिंद, जै शीमा सुठाबल, जै लोकेंदर सिंग से कावल, दन्यवाद झाल